ये जो रेलगाड़ियां जाती हैं, ये न जाने कितने सपनों और कितने लोगों को लेकर जाती हैं, कितने रास्तों से मिलाती हैं ना ये गुजरती हुई ट्रेनें। कोई अरसे बाद घर जाता है, कोई घर से बिछड़ जाता है, कोई सपने संजोने जाता है तो कोई मजबूरी ढोने के लिए। प्लेटफॉर्म एक जैसे होते हैं सबके लिए, बस सफर ट्रेन के डिब्बों की तरह बिल्कुल अलग अलग होता है।